ये है नई ईयरफोन JBL की, इसकी हम बुकिंग कर रहे हैं। ये इसका ये है अनबॉक्सिंग के लिए। इसकी काफ़ी अनबॉक्सिंग इसके अंदर है JBL का, ये है JBL का ईयरफोन, ठीक है। ये इसका है, तो इसे खोलता हूँ मैं। अंदर से बनाए समझना पड़ेगा बॉक्स। ये है ईयरफोन JBL की, ये आप देख पा रहे होंगे। ओपन करते हैं। टेप रखी है, इसके एक्स्ट्रा है ये ओवरऑल JBL की